हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल द टेक टीवी एंड आज की वीडियो में हम करेंगे इन्फिनिक्स हॉट 35G का स्पीकर टेस्ट। इन्फिनिक्स हॉट 35G में आपको दो वेरिएंट्स मिलते हैं। पहला है 4GB रैम 128GB स्टोरेज जिसका प्राइस है 12,499 रुपीज। दूसरा है 8GB रैम 128GB स्टोरेज जिसका प्राइस है 13,499 रुपीज। कलर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको दो कलर वेरिएंट्स मिलते हैं। पहला है नाइट ब्लैक और दूसरा है ऑरोरा ब्लू। मेरे पास ये फोन है ब्लैक कलर में। इस फोन में हमें दो स्पीकर ग्रिल्स मिलती है। पहली ये नीचे की साइड है एंड दूसरी ऊपर की साइड। एंड इस फोन में आता है DTS साउंड। तो आज की वीडियो में पहले हम इसका स्पीकर टेस्ट करेंगे एंड उसके बाद इसका माइक टेस्ट भी करेंगे। तो स्पीकर टेस्ट के लिए मैं YouTube पे एक वीडियो को प्ले करूंगा। अभी के लिए मैंने इसके वॉल्यूम को एकदम लो कर रखा है। अब स्लोली मैं इसके वॉल्यूम को बढ़ाऊंगा। अब मैं इसके स्पीकर को थोड़ा सा माइक के क्लोज लाऊंगा। आपने अब इसका ऑडियो सुन लिया है। अब चलते हैं इसके साउंड रिकॉर्डर पे एंड इसके माइक की टेस्टिंग करते हैं। हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल द टेक टीवी एंड आज की वीडियो में हम करेंगे इन्फिनिक्स हॉट 35G का स्पीकर टेस्ट। हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल द टेक टीवी एंड आज की वीडियो में हम करेंगे इन्फिनिक्स हॉट 35G का स्पीकर टेस्ट। हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल द टेक टीवी एंड आज की वीडियो में हम करेंगे इन्फिनिक्स हॉट 35G का स्पीकर टेस्ट। फोन के स्पीकर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको काफी लाउड स्पीकर मिलते हैं। ऑडियो की क्वालिटी काफी क्रिस्प है, वोकल्स काफी क्लियर हैं, लेकिन जो स्पीकर का बेस है वो मुझे थोड़ा सा कम लगा। बाकी अगर माइक की बात करते हैं तो ऑडियो को काफी अच्छी तरीके से रिकॉर्ड करता है। तो वीडियोस को रिकॉर्ड करते टाइम जो ऑडियो आएगी वो काफी अच्छी आएगी। तो ये था इन्फिनिक्स हॉट 35G का स्पीकर टेस्ट। आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको इसके स्पीकर की क्वालिटी कैसी लगी। बाकी आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा। वीडियो पसंद नहीं आई हो तो प्लीज वीडियो को डिसलाइक जरूर करिएगा। एंड अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिए। बाकी मैं आपसे मिलता हूं एक नए वीडियो में। अंटिल देन बी हैप्पी, बी सेफ।